बोला जी ये क्या करा है? ये हमने इनको जो सलाद डाली है ना, ये उसका असर है। ये उसका असर है। एक अंडा कच्चा है, एक सही है, एक जर्दी दी है, एक उबला हुआ। जो आपको भाइयों को पसंद हो आप रास्ता कर सकते हो, हमारे पास वो मुर्गी मौजूद है। खोल के ये शहजादा आ गया। ये इसी मादी का बच्चा है, अपनी माँ को सीधा हो रहा है। ये बिजली मादी है और ये इसी का बच्चा है। ओए इधरो, जेली वाला अंडा, एक उबला अंडा, एक जर्दी वाला अंडा। तो आने वाली सर्दियों में हम दूध देने वाली मुर्गी भी आपको दिखाएंगे। जर्दी के साथ दूध के कभी पीना अपने। मौला आजाद खा रहा है नई नस्ल, जो मुर्गी अंडे की जगह दूध देगी। अब देखो फिर वो आजाद होती है कि नहीं होती। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज सुबह सुबह का टाइम है, 7 साढ़े 7 का टाइम है। अभी हम इधर घर ही बैठे हुए हैं। जैसा कि आप भाइयों को पता है, हमारा शौक घर के ऊपर ही है। नीचे मेरी रहाइश है, ऊपर हमारा शौक है छत के ऊपर। आजकल गर्मियों का दिन है, गर्मी की शिद्दत यकदम ज़्यादा हो गई है। कल भी जो टेम्परेचर था 39-40 था, परसों भी इसी तरीके का था। तो बहुत सारे आप भाइयों के मैसेजेस आ रहे हैं, बहुत सारे भाई रब्ता कर रहे हैं, यार जानवर नडाल हैं, खाना पीना छोड़ गए हैं, जानवरों को ये मसला है, वो मसाइल हैं। पहला नंबर मेरी जान, मेरी जिगर के टोटो, मेरी बात गौर से सुन लो। आपके खुडों में पहला नंबर जो जानवर ख़राब कर रहा है ना, चिचड़ कर रहा है आजकल के मौसम के अंदर। चिचड़ों का हल करो, कंप्लीट हल करो। वीडियो मैंने आगे भी लगाई थी, तो दोबारा फिर इंशाल्लाह आने वाले दिनों में लगा दूँगा। चिचड़ जीवी का हल करो, मच्छरों का हल करो। उसके बाद मिट्टियाँ शिटियाँ अपनी खुडों में चेंज करो, चूने चूने मरवाओ, स्प्रे मरवाओ। ये सारी कंप्लीट कर लो काम, फिर शेड बनवाओ। मौला जी को लगी प्यास, सलाद काटते काटते मौला जी पानी पी रहे हैं। और शेड बनवाओ, साया करो अपने मुर्गों के लिए, ठीक है। जब साया कर लोगे, सारे प्रोटोकॉल पूरे कर लोगे, फिर आ जाएगा आपका खाने पीने के मामलात। खाने पीने के मामलात में आजकल हम क्या दे रहे हैं, कोई भी सलाद सुबह सुबह जाके आप 100-150 रुपए की अपने जानवरों के लिए ले आओ। जितने जानवर है उतना ले आओ। ये बंद गोभी है, टिंडे हैं, खीरे हैं, कद्दू हैं, चुकंदर है, ये धनिया है, बीच प्याज होता है, बीच कभी पालक होती है थोड़ी। 2-4-5 चीज़ें आप मिक्स करके अपने जानवरों को इस्तेमाल कराओ सुबह के टाइम। ये भी काट रहे हैं, फिर आपको जब डालेंगे तब भी मैं आप भाइयों को दिखाऊंगा। ये थोड़ा मैं जूम करके दिखा देता हूँ। ये इस तरीके से बाल्टी बनती है हमारी। जानवर ज़्यादा है, आधी बाल्टी को लग जाती है। अभी और भी सामान आएगा, अभी ये थोड़ा कम है। अभी ये प्याज वगैरह भी वो नीचे पड़े हैं, वो लेकर आएंगे। तो ये रूटीन चल रही है। सुबह के टाइम जानवरों को सब्जियां लग रही हैं, शाम के टाइम सिंपल बाजरा। वो भी बाजरा ये है कि 2 घंटे भिगोते हैं, ताज़ी मोटर चला के। ठंडा पानी जब आता है, ठंडे पानी में इसको भिगोते हैं, 2-3 पानी निकालते हैं, फिर ठंडे पानी में इसको रख देते हैं कोई 2 घंटे। 2 घंटे के बाद जानवरों को वो भीगा हुआ बाजरा वो इस्तेमाल कराते हैं। गर्मी का तोड़ यही है। और पानी के अंदर क्या इस्तेमाल कराते हैं, ग्लूकोज इस्तेमाल कराते हैं और ORS के पैकेट इस्तेमाल कराते हैं। ये बाल्टी है मेरी 16 लीटर की पानी की, ठीक है। पानी वाली भी बाल्टी इतनी है। उसके अंदर मैं क्या करता हूँ, कम से कम आप भाई लोग 4 चम्मच ग्लूकोज के डालो, 2 पैकेट ORS के डालो। लगातार अपने जानवरों को पानी में ये चलाओ। अगर ज़्यादा आपके जानवर डिस्टर्ब हो गए हैं, ज़्यादा तंग कर रहे हैं, फिर आप भाइयों ने इतनी बाल्टी के अंदर 5 गोलियां डाल लेनी है डिस्प्रीन की। शाम के टाइम, सुबह के टाइम पानी ग्लूकोज ORS वाला, शाम के टाइम पानी डिस्प्रीन वाला। ये 3 को दिन उनको लगातार चलाओ, ये कोर्स करा दो। डिस्प्रीन से ये है कि आपके ग्लूकोज से जानवर की ग्लूकोज की कमी पूरी हो जाएगी। और क्या नाम है, ORS से भी जानवर की पानी की नमकियात की कमी पूरी होगी। डिस्प्रीन से ये है कि आपके जानवर का जो ब्लड जो है, जो धड़कनों में खून जो है, गर्दिश सही नहीं कर रहा गर्मी की वजह से, ठीक है। ब्लाकी जो हो रही है, जानवर निडाल हो रहे हैं, खाना पीना छोड़ रहे हैं, गर्मी मना रहे हैं। डिस्प्रीन ये करता है, खून पतला करती है। ब्लड प्रेशर जो है ना, वैसे इनको ये मामला ब्लड प्रेशर का तो नहीं होता, इनको हीट स्ट्रोक का मामला होता है। बहरहाल डिस्प्रीन से वो सारे मामला क्लियर हो जाते हैं। उम्मीद है कि आप भाइयों की इस बातों से फ़ायदा होगा। तो दुआओं में भाई को याद रखना, और ये वीडियो सदका जारिया समझ के दोस्तों तक शेयर कर दिया करो। ये मेहरबानी किया करो, ठीक है। इसी तरीके से आप भाइयों ने सलाद वगैरह बनानी है, इसी तरीके से पानी में ORS चलाना है। चिचड़ों से निजात हासिल करानी है, जीवी से निजात हासिल करानी है। चिचड़ों से कैसे निजात हासिल होगी, चलो इसी वीडियो में बताता हूँ।
आपने मैंने स्प्रे पिछले दिनों वीडियो में बताई थी डेल्टा स्प्रे आप हर हफ्ते करो, ठीक है। आप गर्मियाँ जो स्टार्ट हो रही हैं ना, जब तक ये थोड़ा मौसम जानवरों को सीधा पदरा नहीं करता, आप 4 से 5 बार अपने खुडों में यानी कि डेल्टा की स्प्रे कर लो, ठीक है। दूसरा नंबर, आप कोपेक्स पाउडर अपने परिंदों को लगाओ, एवी वर्जन लगाओ, ये 2 चीज़ें जिस्म में लगाओ और डेल्टा की खुडों में स्प्रे करो। स्प्रे की एहतियाती तदाबीर ये हैं, 1 घंटा जानवरों को खुडों में नहीं डालना, जानवर बाहर रख देने हैं, और 1 घंटे के बाद जानवरों को खुडे में डाल देना स्प्रे करने के बाद। और दाना पानी वाले जो बर्तन है वो धो देने अच्छे तरीके से, जो कोई दाना पानी पड़ा हुआ था बीच वो फेंक देना या पहले ही उठा देना, ठीक है। यानी कि स्प्रे के बाद जो जो चीज़ें हर चीज़ रीन्यू कर देनी है, साफ़ सुथराई से डालनी है, ठीक है। ये ना स्प्रे वाला दाना या स्प्रे वाला पानी आपके जानवर पिए और जानवर आपका डिस्टर्ब हो जाए। ये बातें आप तो समझदार हो सारे माशाल्लाह, बरखल बताना ज़रूरी है। कई भाई अक्सर कोई ना कोई बेवकूफ़ी कर देते हैं बीच, तो ये उनके लिए बता रहा हूँ। माशाल्लाह सबको अल्लाह पाक ने अकल दी है, मेरे से ज़्यादा ही दी है। मैं तो एक बेअकला सा बंदा हूँ। तो माशाल्लाह बस इस तरीके से आप भाई लोग सारे मुर्गों अपने जानवरों की सेवा करो। दोस्तों शौक़ बहुत मुश्किल से बनता है और बहुत मेहनतों से बनता है, बहुत कोशिशें काविशें करके फिर खुडे आबाद होते हैं। मुझे मालूम है ना, मैं एक शौकीन हूँ, मुझे आप भाइयों का एहसास है, तो इसलिए मैं वीडियो बनाता हूँ। तो आप भाई लोग भी एहसास करा करो। बेज़ुबान के जानवरों के ये बोल तो नहीं बेचारे सकते, इनके बोलने से पहले आप इनके तमाम प्रोटोकॉल, तमाम इनकी ज़रूरियात ज़िंदगी आप पूरी करो। अगर नहीं पूरी करोगे, दुनिया में भी आप गुनाहगार हो और रोज़े मैशर में भी आप गुनाहगार हो, ठीक है। क्योंकि इनको आपने खुडों में बंद करा है, ये खुद ब खुद नहीं आए, और इनकी हर चीज़ के आप ज़िम्मेदार हो। जब आप व्हाट्सएप पे मैसेज करते हो, कॉल पे मैसेज करते हो, फिर उसका कोई हल नहीं हो सकता, क्योंकि जब अब सर से पानी गुजर चुका होता है। आप भाई लोगों के लिए वीडियो इसलिए बनाते हैं ना कि जो ज़िंदगी, अब देखो ये वीडियो मैं क्यों बना रहा हूँ, क्योंकि आजकल गर्मी स्टार्ट हुई है, वही मामला तुम्हारे साथ है, वही आप भाइयों के साथ है। मैं भी पाकिस्तान में रहता हूँ, आप भी पाकिस्तान में रहते हो, ठीक है। वही इधर भी टेम्परेचर है, वही उधर भी, कहीं पे ऊपर है कहीं पे नीचे है, ये मामला तो हो सकता है। बहरहाल सारा कुछ सेम है, और आप भाइयों को इसीलिए एहतियाती तदाबीर बताते हैं, क्योंकि हमने ये ठोकरें खा के ये सारा कुछ सीखा है। आप भाइयों के कईयों का भी टाइम है जो सीख रहे हैं, वो ये बातें हमारी सुन के सीखो, उस्ताद बनो और नोटिस करा करो। अगर आप जेहन में नहीं याद रख सकते, आप कापी पेंसिल लेके रजिस्टर पे रख लिया करो, महीने लिख लिया करो। महीने के अंदर ये यानी कि अब महीना जा रहा है जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल है ना, अप्रैल का महीना जा रहा है। अप्रैल के महीने में आपको इस साल क्या तंगियाँ तकलीफ़ें आई हैं, आपने वो सारी लिख लेनी है। अपनी डायरी लिखा करो यार, ज़िंदगी के अंदर अपनी ज़िंदगी खदो खाल लिखा करो, फिर उसको मुतालिया करा करो, उसमें हासिल करा करो, ठीक है। फिर आप भाइयों को फ़ायदा होगा। ये शौक़ इस तरह का नहीं है जब सर पे आके पड़ी फिर जी हाँ जी सुबानी भाई ये मामला तो हो गया है। यही मामला तो पिछले साल भी हुआ है, ठीक है। पिछले साल सोए रहे हो, इस साल भी सोए रहे हो, तो फिर मामला तो ख़राब होएंगे ही होएंगे। तो इसीलिए लिहाजा आप भाई लोग समझदार हो जो, उस्ताद बन जो। मिट्टी के चक्रों के अंदर मौला जी ने कद्दुओं का साइज़ बड़ा कर दिया है, ये देखो। अब इनको छोटा करना पड़ेगा। ये कागज़ की तरह यार, असल वीडियो में बंदा जोश में आके होश खो बैठता है। मौला जी आप स्माइल पेश करें। लतीफ़ भाई आप कह रहे थे कि मौला जी को वीडियो में लाया करो, हमने आज आपका मैसेज मौला जी को सुनाया है। मैं मौला जी ज़रा सीधा होए ना, तेरी वीडियो बनावा, बंदे तेरे हाथ से तरस देने के मौला जी ने वीडियो चलाया के आओ। मौला जी देखा ट्रेन कितना है, पूरा शेफ है। बकाया आपको शौक कराते हैं दोस्तों, ऊपर छत पे जाके जब डालेंगे। आज की वीडियो पूरी सलाद पे होएगी, मुर्गा पे होएगी, गर्मियों पे होएगी, ठीक है। आज दोस्तों हमारे साथ हो गई है बहुत बड़ी फिल्म। एक ही खुडे के अंदर से ये एक अंडा मिला है सही, एक ये अंडा मिला है रात को, यानी कि टोकरे के अंदर रोकी है, ये पट्टी फेर रही है चैंपियन की बेटी। एक अंडा ये कच्चा फेंका हुआ है, एक अंडा ये पक्का फेंका हुआ है। अब समझ नहीं आती कि एक बार में मुर्गी एक अंडा देती है, इसने 2 दिए हैं, एक कच्चा और एक पक्का है। और साथ बहुत बड़ी फिल्म हो गई है, ये किसी ने उबला हुआ भी दे दिया है और ये केली जर्दी भी दे दी है किसी ने। ये को मोले जी ने जुगाड़ लगाया है,
मोला जी ये क्या करा है? ये हमने इनको जो सलाद डाली है ना, ये उसका असर है। ये उसका असर है। एक अंडा कच्चा है, एक सही है, एक जर्दी दी है, एक खाली उबला हुआ। सब्जी दी है। जो आपको भाइयों को पसंद हो आप रास्ता कर सकते हो। हमारे पास वो मुर्गी मौजूद है, उबले हुए अंडे देने वाली भी मौजूद है, खाली सर्दी देने वाली भी मौजूद खाली है। जर्दी देने वाली भी मौजूद है, और कच्चा भी देने वाली मौजूद है, और पक्का भी। असली अंडा ये है, और यार ये भी असली है, और ये भी असली है, और ये भी असली है। आज की वीडियो का टॉपिक है एक पक्का अंडा, एक असली नकली रबड़वा यानी कि जेली वाला अंडा, एक उबला अंडा, एक जर्दी वाला अंडा। तो आने वाली सर्दियों में हम दूध देने वाली मुर्गी भी आपको दिखाएंगे। जर्दी के साथ दूध के कब भी पीना अपने। मोला यादगार है नई नस्ल जो मुर्गी अंडे की जगह दूध देगी। अब देखो फिर वो याद होती है कि नहीं होती। यार आप भैया ने चेक करा, फिर आप भैया ने भी कमेंट में बताना है कि ये क्या दास्तान है यार। एक खुडे के अंदर से एक कच्चा अंडा मिला है, एक पक्का यानी कि सही अंडा मिला है, और एक खुडे के अंदर से एक जर्दी और एक उबला अंडा मिला है। ये क्या सीन पार्ट है? ये खाली करे बहुत सारे दिन हो गए हैं, शौक शौक को नहीं कराया आप भैयों को यार। मसरूफियात आप भैयों को बताइए ना गर्मियों की। तो आज शाम का वक्त था, मैंने कहा ज़रा रूटीन सेट करें, आप भैयों को ज़रा शौक शौक कराएं। ये है बिजली मादी, इसके साथ बच्चे तो काफ़ी ज़्यादा थे। इसके साथ अल्लाह भला करे 2 बच्चे चले गए हैं डेरा गाजी खां। एक बच्चा इसमें से भेजा था, अल्लाह भला करे 2 भोली मादी के साथ जो बच्चे थे इसी मादी के, वो भेजे थे, और एक इसमें से भेजा था रावलपिंडी। उसमें से 2 बच्चे यार नुकसान हो गया। गाड़ी वाले ने, बगैरत के बच्चे ने सामान के नीचे उसको दे के ना 2 चूज़े ज़ाया काट दिए हैं। अभी वो मामला चल रहा है, उसको मैं छोड़ूंगा तो नहीं। अभी इसकी ट्यूनिंग फुल होएगी, सर्विस उसकी हैवी किस्म की मैं करके फिर उसका इंजाम हल होगा। बहरहाल ये करा कि उस बगैरत ने ज़ाया काट दिए हैं। बारिश हो रही थी उस इलाके में, तो सामान मुझे लगता है गाड़ी में ऊपर छत पे ज़्यादा था, तो उसने सामान गाड़ी के अंदर लोड करने की यानी कि सामान को बचाते बचाते काटन जब अल्लाह आलम उसके जहन में नहीं रहा, क्या चक्कर चला क्या नहीं चला। बहरहाल शाम को जब वो वहाँ पे पहुँचे हैं, एक चूज़ा ठीक था, चूज़ी पट्टी बच गई, और 2 चूज़े जो थे वो ज़ाया हो गए। चलो खैर, जो होता है उसमें भी अल्लाह पाक की बेहतरी होती है। बहरहाल जो अल्लाह पाक की रज़ा के साथ चीज़ नुकसान हो ना, वो अलग मामला आता है, जो खुद किए जाएँ वो अलग मामला आता है। उस बगैरत के बच्चे ने खुद चीज़ का नुकसान करा, मैंने उसको बहुत बोला था। बहरहाल वो उसने अमल नहीं करा, तो वो नुकसान हो गया, तो अब वो भरेगा, उसका प्यो भी भरेगा। तो ये शौक करो, ये डिंग ताजे की पट्टी है। ये पहले तो मुझे चूज़े ही लग रहे थे, मैंने कहा इस पूर में ज़्यादा चूज़े हैं, पर आज मैंने गौर से देखा है ये एक पट्ठा है और 2 पट्टियाँ हैं, और ये भी पट्टी है माशाल्लाह। लसानी चूज़े, बड़े बड़े लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं। आपको लसानी चूज़ों के सिर्फ सार और शेपें चेक कराता हूँ ना, और आंखों का मेयार और इनका स्टैंडर्ड चेक करो ना दाएँ। ये माशाल्लाह करीब से इनकी मम्मा का शौक करो। उधरे हुए हैं ये मट्टी के साथ, खा ये अभी फ़िलहाल रहे हैं। सुबह के टाइम ये बाजरा ही खाते हैं, शाम के टाइम फीड और बाजरा मिक्स करके देता हूँ, जिस तरह कि आप भाइयों को बताया। पानी में आजकल ग्लूकोज भी चल रहा है, ORS भी चल रहा है, सही है, और बिटासोल सुपर भी इस्तेमाल कराते हैं मौके की बिनास्बत के ऊपर के जो चीज़ इस्तेमाल करानी है। सुबह के टाइम जो आप भाइयों को बताया सलाद इस्तेमाल कराइए। इन चीज़ों को भी दी है, जो इनसे छोटी टीमें अभी उनको नहीं सलाद देते, इनको बरखल देते हैं। तो माशाल्लाह माशाल्लाह आप भाइयों ने लाजमी कहना है और बताना है इनकी ग्रोथ कैसी जा रही है। ये मेरी शहजादी चूज़ी की टोर देखो, ये नोके, ये चेहरे, ठीक है। ये माल होता है लसानियों वाला। घूमे फिरे आप भाई लोग देख दूख के हर बंदे लसानी बनाई फिरता। अब इतना चौड़ा सर मुझे दिखाओ। हाँ, ये चूज़ों की शेपें देखो, इनकी आंखों की पुतलियाँ चेक करो। ये उस चूज़े की ना मैं आपको आंख पे जूम मार के दिखाता हूँ कि कहीं रोक ले बस। अब सेट हुआ है,
ये अब नज़र आएगी आपको इसकी आँख वगैरह। असल में सूरज की रोशनी है ना, चीज़ें जो है ना डल हो जाती हैं। ये अंदर से नीला रिंग अब आपको 3 सबरकार अल्लाह दे बंदिया लोकां वीडियो खिलार खिलार के तेरे स्क्रीनशॉट भेजने ने, तू सिर नहीं खिलार रहा। हाँ मुझे ये मालूम है कि इस बच्चे के कितने स्क्रीनशॉट आएंगे। बहरहाल ये अभी ज़रा मैंने लाडले जो 2-4 कस्टमर हैं उनको बस अभी तक शो करवाया है, बकाया अभी माल शाल आप भाइयों को देंगे भी। बहरहाल अभी थोड़ा सा वेट करो आप भाई लोग। मैं बोलता हूँ ना बुकिंगें करवा लो, बुकिंगें करवा लो, बुकिंगें करवा लो, तब आप भाई लोग अमल नहीं करते। जब माल शॉर्ट हो जाता है ना फिर आप भाइयों कहते हो कि यार सुभानी भाई, आज भी मुझे एक भाई का मैसेज आ रहा था, सुभानी भाई जब आपकी चीज़ कोई पसंद आती है तब वो सेल हो जाती है, जब आप कहते हैं शौक़ के लिए है। यार ये क्या चक्कर है? मैं कहा मेरी जान कोई चीज़ मैं पहले अपने शौक़ के लिए नहीं रखता। ये चूज़ें हैं ना, ये आप भाइयों को कितनी बार मैंने दिखाए हैं। ठीक है, इस मादी के साथ 7 बच्चे फिरते, बोली मादी के साथ कितनी बार दिखाए हैं। अब जिन भाइयों को दिए हैं अब उनकी देखो बुकिंगें थी, रावलपिंडी गए हैं, डेरा गाजी खां गए हैं, और भाइयों को गए हैं या बाग जाने हैं। चूज़े ट्रैफिक बंद हो गई है इस वजह से नहीं गए, 3 चूज़े जाने हैं। ठीक है, वो उन भाइयों की बुकिंगें हैं। ये अभी अपने पूरे पोज नहीं दिखा रहे, ये देख रहे हो कैसे दुम इसके ऊपर को जा रही है। जो चूज़ियाँ जी भाई ये आज पहली बार खुले हैं, अंदर कमरे में होते हैं ना लोहे वाले खुड्डे में, तो जगह इनके लिए नहीं। जब खड़े होते हैं टाटरे बाटरे हो के, यानी कि इस जगह को जैसे सेंसर एक चीज़ को जज नहीं करता, इसी तरीके से ये जानवर आप भाई लोग भी जब एक चूज़े अपने नई जगह पे लेके जाते हैं, आप भाइयों ने नोटिस करा होना है, वो अजीबो गरीब हरकतें करते हैं, डरे डरे सहमे सहमे और सीने निकाल के। ठीक है, जब उल्टी उल्टी छलांगे मारते हैं, हरकतें उल्टी पुल्टी करते हैं, वो इसी वजह से करते हैं कि वो इस जगह को जज कर रहे होते हैं कि ये जगह कौन सी है। अब देखो ये अगर रोज़ खुले ना, ये कोई उधर खेल रहा हो मिट्टी जाके, कोई इधर खेल रहा हो, किधर सब अपनी माँ के साथ घुसे हुए हैं। ये क्यों घुसे हुए हैं? क्योंकि इनको इस जगह के ऊपर भरोसा नहीं है, एतबार नहीं है इनकी इस जगह के ऊपर पूरी, यानी कि दिली अभी राज़ी नहीं है। नई जगह है ना इस वजह से, और इनको माँ का पता है कि हमारी माँ है, इसके पास रहेंगे, ये हमारा ख्याल करेगी, ये हमारा सास करेगी, हमें बचाएगी। क्योंकि हर बच्चे को अपनी माँ के साथ ये होता है कि माँ उसका ख्याल रखेगी, माँ है ना। तो इस वजह से देखो बिल्कुल साथ जुड़ जुड़ के माँ के साथ खेल रहे हैं माशाल्लाह। मैं सदके आप भाइयों ने भी कमेंट में बताना है किस किस भाई का दिल करता है इस तरह चूज़े छोड़ के मिट्टी में बैठ के। यकीन मानो दोस्तों, मैं पूरा दिन इनको देखता रहता हूँ, कभी कोई टोला खोल के, कभी कोई टोला खोल के। ये शहजादा आ गया है, ये इसी मादी का बच्चा है, अपनी माँ को सीधा हो रहा है। ये बिजली मादी है और ये इसी का बच्चा है। ओए इधरो हाँ, ये जो भी बच्चा दिखाया ना आपको कुंडलों वाला, ये इसी मादी का बच्चा है डिंग ताजे के साथ। जो 1.5 लाख वाली मादी है ना, उसका जो बड़ा बेटा है मेरे पास डिंग ताजा, उसके साथ ये पट्ठा माशाल्लाह जवान हो रहा है। ये मैंने फेसबुक टिकटॉक पे शो करवाया था। अब देखिए इनकी खड़ेंग हरकतें हैं माशाल्लाह। ये वैसे मैं बैठा हुआ था, मेरा दिल करा यार बड़े दिन हो गए दोस्तों को चूज़े नहीं दिखाए, शौक शूक नहीं कराया वीडियो यार डाला करेंगे डेली। आज थोड़ा सा मौसम ठीक हुआ है, ये देखो ना सूरज चाचू थोड़ा डल है और आज बादल भी हैं। और जब धूप हो इधर पूरी सवा नेज़े पे, आपको पता है जैसे कि आपके भाई का शौक छत पे है, आपको सुबह ही मैंने सारी डिटेल बताई है। तो ये 4था फ्लोर बनता है, तो लगा लो लाहौर का मौसम आप भाइयों से बाखूब वाकिफ़ हो आप भाई लोग कि लाहौर का मौसम कैसा है। 40-39 टेम्परेचर जा रहा है, तो उसमें बैठ के वीडियो बनाओ ना अगर, तो बंदा मैं कहता हूँ अपनी वीडियो बन जाएगी अगले दिन। ये मामलात हैं सारे। और माशाल्लाह लाजमी कहना, माशाल्लाह का कमेंट करना। इंशाल्लाह आपको इसी तरीके से शौक करवाते रहेंगे। आज के लिए मेरी सलाह है कि इतना बहुत है। बहुत सारे चूज़े निकले हुए हैं मादियों के नीचे, हर ब्रीडर के निकले हुए हैं माशाल्लाह। और बकाया उसके अलावा हमने मुर्गियाँ बिठाई हुई हैं माशाल्लाह। हर ब्रीडर के चूज़े आप भाइयों को इंशाल्लाह देंगे, शौक कराएंगे, खुद भी करेंगे, आप भाइयों के भी कराएंगे। बस थोड़ा सा वेट करना है। बहुत सारा माल आप भाइयों के लिए तैयार हो रहा है इंशाल्लाह। मुझे लगता है बड़ी ईद के बाद तिकर आप भाइयों के नंबर लग जाएंगे, तो वीडियो शीडियो लगाया करेंगे, आप भाइयों को दिया करेंगे चूज़े। काफ़ी चूज़े तैयार हो रहे हैं पीछे।
अल्लाह ख्याल रखे। बस आप भाइयों ने भी दुआ करनी है, हम भी दुआ करेंगे। अल्लाह पाक सबके शौक़ में दिन दुगनी रात चुगनी बरकत अता फरमाए। अल्लाह पाक सबको शर शैतान से, शर इंसान से, हाज़िन के असर से, बद नज़रे की नज़र से महफूज रखे। मूजी और मुतद्दी बीमारियों से शौक़ अल्लाह पाक सबका महफूज रखे, मेरा भी महफूज रखे। जो दुआएँ मैंने आप भाइयों के लिए हैं अल्लाह पाक मेरे हक़ में भी वही दुआएँ कबूल व मंजूर करे, आमीन। ओके, अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी मान अल्लाह।